अगर हम बात करें इंडिया की, अभी आज वहाँ से खबर आई है कि उनकी जो स्पेस एजेंसी है इसरो, वो सैटेलाइट मिसाइल बना रहे हैं, उन्होंने चंद्रयान 3 लॉन्च करने जा रहे हैं। हमारे यहाँ पे अभी तक बाइक नहीं अपनी बन रही, हमारे यहाँ पे अभी तक अपना मोबाइल नहीं बन रहा, और दुनिया कहाँ से कहाँ चली गई है। उसकी वजह यही है कि जो बेसिक बुनियाद रखी नहीं गई हमारी तलीम के हवाले से, एजुकेशन के हवाले से बुनियाद एजुकेशन सिस्टम हमारा बहुत खराब बस उलझाया गया है आटा चीनी मकान के ऊपर, बस उलझाया गया इस थोड़ा अक्लमंद लग रहा है। हमारी तलीम किस तरह की होनी चाहिए थी, और बेस कोई नहीं बनाई लोगों ने। जबरदस्त। ये जो हमारे हुकूमतें आती हैं जाती हैं, ये बस हमको आटा चीनी घी के पिछले रोटी कपड़ा और मकान, रोटी कपड़ा, हाँ इसी में घुमाया हुआ है। ठीक है। मेन काम है कि हम लोगों को तलीम जो है ना वो अच्छी होनी चाहिए। अच्छी से मुराद ये नहीं कि जो अमेरिका तलीम दे रहा है, जो दूसरे लोग मुल्क में तलीम है वो तलीम नहीं चाहिए। और कौन सी चाहिए? वो चाहिए जो इंसान को